या बातमीचे प्रायोजक लॉर्ड्स प्ले अँड लॅमिनेट्स सोलापुरातील सर्वात मोठे प्लायवूड लॅमिनेट्स आणि सॅनिटरी दत्तनगर सोलापूर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी सोलापुरात मराठी हिंदी कन्नड आणि तेलगू भाषेतून तडाखेबाज तब्बल पन्नास मिनिटांचे भाषण केले आडम मास्तर यांच्या तीस हजार घरकुलांच्या चाव्या देण्यासाठी मीच दोन हजार बावीस साली सोलापुरात येणार असा शब्द मोदी यांनी यावेळी दिला मोदींचे मराठीतून भाषण सुरू होताच मोदी मोदीच्या जयघोषाने पार्क स्टेडियम दणानून गेले सोलापूरचे चार होतात मे डॉक्टर कोटनीस सिद्धेश्वर स्वामी समर्थ तुळजाभवानी संत दामाजी विठोबा आदींचा उल्लेख करत मोदी यांनी मराठीतून भाषणाला सुरुवात केली पंतप्रधान मोदींच्या हस्ते उजनी ते सोलापूर तीनशे साठ कोटी रुपये खर्चून साकारण्यात येणाऱ्या समांतर जलवाहिनीचे भूमिपूजन स्मार्ट सिटी योजनेअंतर्गत एबीडी एरियातील एकशे नव्वद कोटीच्या पाणीपुरवठा ड्रेनेज लाईन सुविधा कामाचे भूमिपूजन सांडपाण्यावर प्रक्रिया करणाऱ्या प्रकल्पाचे लोकार्पण तीस हजार गृहनिर्माण प्रकल्पाचे भूमिपूजन सोलापूर उस्मानाबाद या चौपदरी राष्ट्रीय महामार्गाचे लोकार्पण करण्यात आले आराध्य दैवत असलेले विठ्ठल रुक्मिणी सोलापूरचे ग्रामदैवत श्री सिद्धेश्वर अक्कलकोटचे श्री स्वामी समर्थ आणि मंगल मेढाचे संत दामाजी पंत यांना मी नमस्कार करतो हुतात्मा श्री मल्लप्पा धनशेट्टी कुर्बान हुसैन जगन्नाथ शिंदे किशन सारा हम असीम देशभक्ति मी सलाम करतो डॉक्टर द्वारकाश कोसनीस या सोलापुर भूमि आपण सर्वजण एवढ्या मोठ्या ने मला आशीर्वाद देण्यासाठी जमला आ बदल आप तो अभिवादन करतो मकर संक्रांत है मला कल्पना है कि सोलापुर श्री सिद्ध रामेश्वर फार मोटी गड्ची यात्रा भरते मकर संक्रांत गड्डा यात्रा निमित्त आपण सर्वना मनापूर्वक शुभेच्छा అడి అది వేళ తిడ్క దొడ్డు దొరుకు ఎల్గూ మకర సంక్రాంతి మత్ గడ్డ యా హార్దిక్ శుభాశయలు ఇల్లు గెల్లా తింది సిహి మాతనాడి बोला बोला एक भक्त लिंगा बोला बोला एक भक्त लिंगा हर बोला हर श्री सिद्ध रामेश्वर महाराज की जय हर बहनों और भाइयों हाल के वर्षों में मुझे तीसरी बार सोलापुर आने का अवसर मिला है जब जब मैं आपसे आशीर्वाद मांगने आया हूं आपने मुझे भरपूर स्नेह दिया है आशीर्वाद की बहुत बड़ी ताकत दी मुझे है मुझे याद है कि पिछली बार जब मैं यहां आया था तो मैंने कहा था कि यहां जो बीएसपी, यानी बिजली सड़क और पानी की समस्या है उसको सुलझाने का पूरा प्रयास किया जाएगा मुझे खुशी है कि इस दिशा में अनेक प्रयास किए गए प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना हो या नेशनल हाईवे हो या फिर सौभाग्य योजना के तहत हर घर तक बिजली पहुंचाने का काम हो यहां सभी पर तेज गति से काम हो रहा मैं फडणवीस जी की सरकार को बधाई देता हूं कि वो हर घर को बिजली देने के लिए बहुत गंभीरता से काम कर रही है भाइयों और बहनों आज इसी काम को और विस्तार देने के लिए फिर एक बार आपके बीच आया थोड़ी देर पहले स्मार्ट सिटी गरीबों के घर सड़क और पानी से जुड़ी हजारों करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण पर और शिलान्यास किया गया मैं आपको ये भी जानकारी देना चाहता हूं कि सरकार ने लगभग एक हजार करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली सोलापुर उस्मानाबाद वाया पुलियापुर रेल लाइन को मंजूरी दे दी मां तुलजा भवानी के आशीर्वाद से जल्द ही ये लाइन बनकर के तैयार हो जाए जिससे स्थानीय लोगों के साथ साथ देश भर से माता के दर्शन करने के लिए आने वाले श्रद्धालुओं को भी सुविधा हो। इन तमाम परियोजनाओं के लिए मैं आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं बंधू यांचे शीतल डायनिंग हॉल व्हेज अँड नॉन व्हेज फॅमिली रेस्टॉरंट खास ग्राहकांच्या आग्रहास्तव श्री हक्के बंधू यांनी सुरू केला आहे नॉन व्हेज विभाग झोमॅटो स्विगी आदी सेवा उपलब्ध एकदा याल तर पुन्हा पुन्हा याल शीतल डायनिंग हॉल भागवत टॉकीजच्या समोर पहिला मजला सोलापूर संपर्क आकाश हक्के मोबाईल चौऱ्याण्णव तेवीस पन्नास एकोणपन्नास एकोणपन्नास शिलान्यास के लिए आया था तब भी मैंने कहा था कि जिसका शिलान्यास हम करते हैं उसका उद्घाटन भी हम ही करते हैं हम दिखाने के लिए काम नहीं करते पत्थर रख दो चुनाव निकाल दो फिर तुम तुम्हारे घर हमारे घर ये, रा, ये राजनेताओं ने जो संस्कृति बनाई थी उसको हमने पूरी तरह खत्म कर दिया है और मैं आज भी बताता हूं ये तीस हजार परिवारों के लिए जो घर बन रहे हैं, ना, आज से शिलान्यास हुआ है चाबी देने के लिए हम ही आए सबसे बड़ा पुल हो सबसे बड़ी सुरंग हो सबसे बड़े एक्सप्रेस वे हो सब कुछ इसी सरकार के कार्यकाल में या तो बन चुके हैं या फिर उन पर तेज गति से काम चल रहा है भाई और बहनों ये सबसे बड़े और सबसे लंबे हैं सिर्फ इसलिए उसका महत्व है ऐसा नहीं है बल्कि ये इसलिए भी अहम है क्योंकि वो वहां बने हैं जहां स्थितियां मुश्किल थी जहां काम आसान नहीं था भाइयों बहनों ये काम क्यों नहीं होते थे बातें होती थी चालीस पचास साल पहले बातें हुई है लेकिन वहां एकांत पार्लियामेंट की सीट होती थी वोट नहीं पड़े थे तो उनको लगता था कि वहां जाकर के क्या निकालेंगे इसी के कारण देश का पूर्वी हिस्सा का बहुत जो विकास होना चाहिए था वो अटक गया अगर पश्चिम भारत का जो विकास हुआ वैसा ही पूर्व भारत का हुआ होता तो आज देश कहां से कहां पहुंच गया होता लेकिन भाइयों बहनों वहां वोट ज्यादा नहीं है एक दो तो सीट के लिए कौन खर्चा करे ये वोट बैंक की राजनीति ने विकास में भी रोड़े अटकाने का पाप किया था हमने उसमें से बाहर निकल के वहां वोट हो या न हो भाजपा के लिए अवसर हो या न हो जनसंख्या कम हो या अधिक हो देश की भलाई के लिए जो करना चाहिए वो करने में हम कभी रुकते नहीं हैं देश के टीयर टू टीयर थ्री शहरों में एयरपोर्ट और हेलीपैड बनाए जा रहे हैं इसमें महाराष्ट्र के भी चार एयरपोर्ट है आने वाले समय में सोलापुर से भी उड़ान की योजना के तहत फ्लाइट उड़े इसके लिए भी कोशिश की जा रही है सोलापुर स्मार्ट सिटी से जुड़े अनेक प्रोजेक्ट का लोकार्पण और शिलान्यास यहां किया गया है इसमें पानी और सीवेज से जुड़ी योजनाएं साथियों स्मार्ट सिटी के अलावा देश के दूसरे शहरों और कस्बों में अमृत मिशन के तहत मूलभूत सुविधाओं का निर्माण हो रहा है इसमें भी करीब करीब साठ हजार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट पर काम प्रगति पर यहां सोलापुर में भी अमृत योजना के तहत पानी की सप्लाई और सीवेज से जुड़े अनेक प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया जब ये कार्य पूरे हो जाएंगे तो शहर के अनेक क्षेत्रों में पानी की लीकेज की समस्या से मुक्ति मिलेगी वही जो उजनी डैम से पीने का पानी का प्रोजेक्ट है इसके बनने से शहर में पानी की समस्या भी काफी हद तक कम हो जाए साथ ही इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ शहर के गरीब और बेगर व्यक्ति के लिए भी एक नई सोच के साथ हमारी सरकार काम कर रही है देश का जन जन गवा रहा है कि कैसे एक तरफ चमचमाती सोसाइटी बन गई और दूसरी तरफ झुग्गी झोपड़ी का विस्तार होता हमारे यहां व्यवस्था ऐसी रही कि जो घर बनाते हैं कारखाने चलाते हैं उद्योगों को ऊर्जा देते हैं वो झुग्गियों में रहने को मजबूर हो गए इस स्थिति को बदलने का प्रयास अटल जी ने शुरू किया शहरों के गरीबों के लिए घर बनाने का एक अभियान चला इसके तहत साल 2000 में यहां सोलापुर में रहने वाले कामगारों को झुग्गी और गंदगी के जीवन से मुक्ति दिलाने का प्रयास हुआ करीब करीब दस हजार कामगार परिवारों ने एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाकर अटल जी की सरकार को प्रस्ताव भेजा और पांच छह वर्षों के भीतर उनको अच्छे और पक्के घरों की चाबी भी मिल गई मुझे खुशी है 18 वर्ष पहले जो काम अटल जी ने किया था उसी को विस्तार देने का आगे बढ़ाने का अवसर फिर एक बार हमारी सरकार को मिला आज गरीब कामगार परिवारों के तीस हजार घरों के प्रोजेक्ट का शिलान्यास यहां हुआ है इसके जो लाभार्थी है वो कारखानों में काम करते हैं रिक्शा चलाते हैं ऑटो चलाते हैं रेडी ठेले पर काम करते हैं मैं आप सभी को विश्वास दिलाता हूं कि बहुत जल्द आपके हाथों में आपके अपने घर की चाबी होगी ये, आपको ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं भाइयों बहनों ये विश्वास मैं आपको इसलिए दे पा रहा हूं कि बीते साढ़े चार वर्षों में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी उसकी रफ्तार ने लाखों गरीब परिवारों के जीवन स्तर को ऊपर उठाया दिल्ली में सत्ता के गलियारे से लेकर किसानों की मंडी और राशन की दुकानों तक बिचौलियों को हटाने की मुहिम ये चौकीदार ने छेड़ के रखी है और इसी का परिणाम है कि जो सत्ता को अपना जन्मसीद अधिकार समझते थे पीढ़ी दर पीढ़ी राज परंपरा की तरह ये कुर्सी उन्हीं के खाते लिखी गई थी यही वो समझ बैठे थे, थे ऐसे बड़े बड़े दिग्गज भी आज कानून के कटघरे में खड़े दिखते हैं भाई क्या बताइए देश को लूटने देना चाहिए क्या पाए पाए का हिसाब मांगना चाहिए नहीं मांगना चाहिए चौकीदार ने अपना काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए चौकीदार ने जागना चाहिए कि सोना चाहिए जागना चाहिए कि सोना चाहिए चौकीदार हिम्मत के साथ आगे बढ़े कि ना बढ़े चौकीदार को आपके आशीर्वाद है कि नहीं है आपके आशीर्वाद है इसलिए चौकीदार लड़ रहा है एटोनोमस एडवांस फीचर 15 स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स पैरारोनिक सन आकर्षक इंटीरियर आणि एक्सटीरियर लुक एट कलर्स मध्ये उपलब्ध नव्या सेलटॉस्ट ची शोरूम मध्ये येऊन टेस्ट ड्राईव्ह घ्या आणि आजच बुक करा पत्ता सेलिब्रेट किया शोरूम सोलापूर पुणे महामार्गावर कोंडी सोलापूर संपर्क अठ्ठ्याण्णव शून्य चार अठरा एक्केचाळीस चौऱ्याऐंशी